अरे अब ये क्यों फोन कर रहा है? हाँ हेलो सर। हेलो के बच्चे, जाके रेलवे स्टेशन से पीएम को लेके आ। पीएम को? ओके सर मैं जाता हूँ। कभी पीएम को लेके आओ, कभी सीएम को लेके आओ, कभी डीएम को लेके आओ। सालों ने नौकर बना के रखा है अपना। चलो अभी जाना तो पड़ेगा। चलो रेलवे स्टेशन तो पहुँच गया, ट्रेन भी आती होगी। पैसे देख के मैंने बंदे तो बुलाए थे, लेकिन मेरी जय कार के नारे क्यों नहीं लगा रहे ये लोग? और ये ड्राइवर कहाँ गया? अबे ड्राइवर चल गाड़ी को स्टार्ट कर। अरे सर आप आ गए, बैठिए बैठिए सर। अरे अभी जल्दी चल ले। हाँ सर चलते हैं बस 2 मिनट। अबे मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, तेरी तरह 2 करोड़ का ड्राइवर थोड़ी ना हूँ। टाइम की वैल्यू है मेरी, जल्दी कर। हाँ सर। अरे गली गली में शोर है, ठुल्लू पीएम चोर है। अबे जंगल में नाचता मोर है, ठुल्लू पीएम चोर है। ड्राइवर गाड़ी को जल्दी से निकालो, क्या कर रहे हो? अरे सर सामने बंदे खड़े हैं, मैं क्या करूँ? अरे मार दो सालों को, लेकिन गाड़ी को जल्दी निकालो। हाँ सर निकाल दिया। अबे गाड़ी को रॉकेट बना दे, रॉकेट। पक्का सर? अबे मैं कपिल शर्मा हूँ जो तेरे साथ कॉमेडी करूंगा। तो फिर लो सर। अबे थोड़ा सा धीरे कर ले, कहीं ठोकेगा क्या? खत्म।